मैं रेगिस्तान को झेलता हूँ और कई कई दिन बिना पानी के चलता हूँ। मैं पहाड़ों पर चढ़ती हूँ चाहे रास्ते कितने भी मुश्किल हो। अरे मैं भी तो आकाश में उड़ती हूँ चाहे कितना भी भयंकर तूफान हो। जब भी मैं उड़ती रहती हूँ आसमान में। लोग मुझे बोझ ढोने वाला कहते हैं और मुझे लोग जिद्दी कहते हैं। मुझे तो लोग बाग नाजुक समझते हैं। लेकिन बिना सहनशीलता जीवन अधूरा है। हाँ सही कहा आपने, मंजिल तक वही पहुँचता है जो कभी हार नहीं मानता। हाँ सही कहा, उड़ान वही भरता है जो तूफान को सह सकता है। असली जीत सहने और आगे बढ़ने में है।